हेलो गाइस, ये है जीपीआर का एग्जॉस्ट और ये ZX10R आपके सामने खड़ी हुई है। तो इसका कैसा परफॉर्मेंस निकलने वाला है तो आज हम देखने वाले हैं। सबसे पहले निकाल लेते हैं इसका स्टॉक एग्जॉस्ट। इसका स्टॉक एग्जॉस्ट निकाल दिया है। इसका साउंड देख लेते हैं बिना एग्जॉस्ट के कैसे निकल कर आता है। ये था बिना मफलर के साउंड और इसमें लगाते थे एग्जॉस्ट। तो आपको जीपीआर के स्लो फोन का साउंड कैसा लगा कमेंट